मिला ना प्यार जिसे मा का उम्र फर उसको हर एक चेहरे में बस मा दिखाई देती है रब पे हम पर करम नहीं होते, मा न होती तो हम नहीं होते मा से अच्छी मेरे भगवान की सूरत ही नहीं, मा है मौजूद तो मंदिर की जरूरत दास्ता से बड़ी जंजीर नहीं होती है, जिगर से बढ़के कोई पीर नहीं होती है कोई भगवान हो रह्मान या सुल्तान कोई, मा से बढ़कर कोई तस्वीर नहीं होती प्यारे दोस्तों, नमस्कार, मैं हूँ डॉक्टर सुनील जोगी मेरी कविताओं को मिले आपके बेशुमार प्यार का बहुत बहुत आभार भगवान ने जब सोचा कि वो हर घर में नहीं रह सकता तो उसने मा बनाई और अपने प्रतिम्थी के रूप में हर घर में भेज दी जरा सोचें कि मा हमारे जनम के समय क्या क्या कश्ट उठाती है अपनी जान तक दाओं पर लगाती है कैसे कैसे हमें पाल पोस कर बढ़ा करती है और हम बड़े होकर माबाप के साथ कैसा ब्योहार करते हैं उनकी सेवा करने से बच्चते हैं कई बार उन्हें ब्रद्धास्रम तक छोड़ा के मेरा निवेदन है कि यदि आपके माता-पिता जीवित हैं तो उनकी भरपूर सेवा करें उनके आशीस लेकर घर से बाहर निकलें और अगर देह रूप में विद्यवान नहीं है तो वर्ष में एक दिन उनकी स्मृतियों को समर्पित करें उन्हें याद करके अपनी सत्धान्जली दे आपका घर हमेशा सुख समृति से भरा रहेगा और आपके बच्चों में संसकार आएंगे मैं आपको मा पर एक कहानी नुमा कविता सुनाता हूँ अगर अच्छी लगे तो इसे सब को फॉर्वर्ड करें और मुझे अपनी पत्क्रिया मेरे मेल आईडी सुनीलजोगीकवी8gmail.com पर जरूर भेजें संपूर मातरशक्ति को सादर प्रणाम सहित आपका सुनीलजोगी जब आप फुली तो अम्मा की गोदी का एक सहारा था उसका नन्हा सा आचल मुझे को भूमंडल से प्यारा था उसके चेरे की जलक देख चेरा फूलों सा खिलता था उसके आचल की एक पूंद से मुझे को जीवन मिलता था हाथों से बालों को नोचा पैरों से खूग प्रहार किया फिर भी उसमा ने कुछ कारा हमको जी भर के प्यार किया मैं उसका राजा बेटा था वो आँख ठतारा कहती थी मैं पनू पुढ़ा पे में उसका बस एक सहारा कहती थी उंगली को पकड़ चलाया था पढ़ने वित्या ले भेजा था मेरी नादानी को भी दिज अंतर में सदा सहे जा था मेरे सारे प्रिशनों का वो फोरच जवाब बच जाती थी मेरी राहों के काटे चुनगों खुद गुलाब बच जाती थी मैं बड़ा हुआ थो भॉले जिसे एक रोग प्यार काले आया जिस दिल में मागी मूरत थी वो रामकली को दे आया चादी की पती से भाब बना अपने रिष्टों में छूल गया अब करवा चौत मनाता हूमा की ममता को भूल गया हम भूल गये उसकी ममता मेरे जीवन की थाती थी हम भूल गये अपना जीवन वो अमरित वाली चाती थी हम भूल गये वो खुद भूखी रह करके हमें खिलाती थी हमको सूखा बिस्तर दे कर खुद की लेबे सोजाती थी हम भूल गये उसने ही होटों को भाशा सिखलाई थी मेरी नीदों के लिए रात भर उसने लोरी गाई थी हम भूल गये अलगलती पर उसने डाटा समुझाया था बग्जाओ पुरी नजर से खालाटी का सदा लगाया था हम बड़े हुए दो ममता वाले सारे बंधन तोड़ाए बंगले में खुद्ते पाल लिए माँ को गता सम्छुणाए उसके सपनों का महल किरा कर खंकर खंकर पीन लिए फुद्गरजी में उसके सुभाग के आबुछं तक छीन लिए हम मा को घर के मटवारे की अभिलाशा तक ले आए उसको पावन मंदिर से गाली गी भाशा तक ले आए मा की ममता को देख मौत भी आगे से हट जाती है गर्मा अपमानित होती धर्ती की छाती पट जाती है घर को पूरा जीवन दे कर बेचारी मा क्या पाती है रूखा सूखा खा लेती है पानी पी कर सो जाती है जो मा जैसी देवी घर के मन्दिर में नहीं रख सकते हैं वो लाखों खुन्य भले कर ले इंसान नहीं बन सकते हैं मा जिसको भी जल दे दे वो पौधा संतल बन जाता है मा के चरणों को छूकर पानी गंगा जल बन जाता है मा के आँचलने युगों युगों से भगवानों को पाला है मा के चरणों में जन्नत है गिर जागर और शिवाला है मा तभिडा की साखी जैसी मा तुलसी की चौपाई है मीरा बाई की पदा वली खुश्रों की अमर रुबाई है मा आगन की दुलसी जैसी पावन बरगद की छाया है मा वेतरिचाओं की गरिमा मा महा काव्य की काया है मा मान सरोवर ममता का मा गोमु की उचाई है मा परिवारों का संगम है मा रिस्तों की गहराई है मा हरी दूब है धर्ती की मा के सरवाली क्यारी है माँ दी उपमा के वलमा है माँ हर घर की पुलवारी है साथों सुर नर्टन करते जब कोई मा लोरी गाती है माँ किस रोटी को छूलेती है वो पसान बन जाती है मा रस्ती है तो धर्दी का दर्रा दर्रा मुस्काता है देखो तो दूर छिपिज अंबर थर्दी को सीस जुकाता है मा ना मेरे घर की दिवारों में चंदासी सूरत है पर मेरे मन के मंदिर में बस के वलमा की मूरत है मा सरस्वती लच्मी दुरुगा अनुसुया मरियम सीता है मा बावनता मेरा मुचरित मानस है भगवत गीता है अम्मा तेरी हर बात मुझे वर्दान से मढ कर लगती है हे मा तेरी सूरत मुझे को भगवान से मढ कर लगती है सारे की रत के पुन्य जहां मैं उन्य चरणों में लेटा हूँ जिनके कोई संतान नहीं मैं उन माओं का बेटा हूँ हर घर में मा की पूजा हो, ऐसा संकल पूठाता हो मैं दुनिया की हर मा के चरणों में ये सी सुचाता हो